कभी भी, भी बीमार ना होना ये अच्छाई की लामत है या बुराई की लामत है महतरम सामान कराम इंसान है इंसान का वजूद इंसान का जिसम बीमार हो जाता है बाज़ लोग ज़्यादा बीमार होते हैं बाज लोग कम बीमार होते हैं बहाल किसी न किसी लिहाज से आदमी तकरीबन बीमार होता ही रहता है तो ये जो बीमारी है ये इंसान के लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदह है दीन के लिहाज से तो पहली बात तो ये याद रखें जो बंदा मोमिन होता है उसके लिए तो हर मामले में खैर है अगर वो बीमार हो जाए तो बीमारी पर सब्र करता है वो बीमारी उसके लिए ख़ैर का सबब बन जाती है अगर वो हालत सेहत में हो अल्लाह ताला ने उसे सेहत दी है तो वो शुक्र करता है वो शुक्र उसके लिए जो है वो फ़ायदा मंद हो जाता है तो मोमिन का हर मामला ही खैर है रसोल्ला सल्ला वसम ने फरमाया था मोमिन पर नेमत आती है मोमिन शुक्र करता है उसके लिए खैर का बाहस बन जाता है और मोमिन पर कोई बीमारी आती है तकलीफ़ आती है वह सब्र करता है उसका सब्र करना उसके लिए बासी खैर बन जाता है खैर का बाहिस जो है वो बन जाता है तो मोमिन का मामला तो खैर है लेकिन बहरहाल इंसान पे जब भी बीमारी आती है तो इंसान को चाहिए कि उस बीमारी पर सबर करे बीमारी पर सब्र करेगा एक तो बीमारी उसके लिए खैर का बाहस बन जाएगी दूसरा उस बीमारी की वजह से उसके गुनाह जो है वो माफ़ हो जाएंगे रसोल्ला सल्ला वसम ने मिसाल देकर ये बात समझाई थी फरमाया ये बुखार अमूमी तौर पर लोगों को बुखार हो जाता है तो फरमाया ये जो बुखार है ना बुखार ये भी अल्लाह ताला की तरफ से आप यूँ समझ लें जैसे एक नेमत है नेमत किस लिहाज से नेमत है नेमत इस लिहाज से है कि रसोल्ला वसम ने फरमाया बुखार की वजह से इंसान के गुना ऐसे झड़ते हैं ऐसे साफ होते हैं जिस तरह लोहा उसको आप आग के अंदर फेंकेंगे तो आग की वजह से लोहे का जंग लोहे की मैल कुचैल वो साफ हो जाती है तो फरमाया इसी तरह इंसान के गुनाह गुनाहों की मैल कुचैल गुनाहों का जंग वो साफ हो जाता है इस बुखार की वजह से तो इंसान को अगर कभी कभार इस तरह बुखार हो जाए इंसान बीमार हो जाए बहुत से लोग ना शुक्री के जुमले बोलने शुरू कर देते हैं पता नहीं मैं ही मिला हूँ बीमारी के लिए मुझे हर वक़्त बुखार रहता है मैं हर वक़्त बीमार रहता हूँ तो ऐसे जुमलों की बजाय इंसान जो है वो अपनी बीमारी पर सब्र करे तो इंसान को एक तो इंसान के गुनाह माफ़ होंगे और दूसरा ये बीमारी ये जो बुखार जो है वो अजर का बाहिस भी बन जाता है कैसे नबी रईसात सलाम ने फरमाया है नबी रईसात वसलम को बुखार हो गया बड़ी शिद्दत से बुखार हुआ तो इतना बुखार जितना दो लोगों को होता है तो सबिर रसूल आए उसने कहा अल्लाह के रसूल आपको इतना बुखार है जितना हम में से दो आदमियों को होता है फरमाए हाँ मुझे इतना बुखार है जितना तुम में से दो आदमियों को होता है तो सबिर रसूल ने कहा अल्लाह के रसूल फिर तो आपको अजर भी दोहरा मिलेगा तो आपने कहा बिल्कुल क्यों नहीं जब मुसीबत डबल है बीमारी डबल है तो अजर भी फिर मुझे डबल ही मिलेगा मुझे दोहरा अजर ही मिलेगा तो बहरहाल इंसान को अगर बुखार तेज़ हो जाए या बीमारी बढ़ जाए तो यकीनन उस पर सब्र करने से अल्लाह की तरफ से अजर सवाब वो भी इंसान को ज़्यादा ही मिलेगा तो बीमारियों की वजह से इंसान ज़्यादा परेशान ना हो हाँ अपना इलाज ज़रूर करे इलाज मुआजा करना चाहिए लेकिन बीमारी पर इंसान जब सब्र करता है एक तो उसके लिए फ़ायदा मंद हो जाती है दूसरा उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं और तीसरा वो बीमारी अजर का बाहिस बन जाती है वाखिर दावन अलहमदिल्ला रबी